રાષ્ટ્રીય વિધિક સેવા પ્રાધિકરણ નવી દિલ્હી તથા રાજ્ય વિધિક સેવા પ્રાધિકરણ દાદર નગર હવેલીના નિર્દેશ અનુસાર જિલ્લા વાધિક સેવા પ્રાધિકરણ દાનહ દ્વારા સિલવાસ ડિસ્ટ્રિક્ટ કોર્ટના પરિસરમાં રાષ્ટ્રીય લોક અદાલતનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ લોક અદાલતમાં બાઉન્સ કેસ કામદાર વિભાગના કેસ જમીન અધિગ્રહણ રેવન્યુ કેસ વૈવાહિક વિવાદો ફોજદારી કમ્પાઉન્ડેબલ કેસ બેંક સંબંધિત કેસ ઉપભોક્તા કેસ નગરપાલિકા કેસ પ્રી લિટિગેશન કેસ અને ઇ રિકવરી કેસો સહિતના વિવાદોનું આપસી સમજૂતી અને ભાઈચારાથી નિકાલ કરવાની કોશિશ કરવામાં આવી હતી લોક અદાલતમાં કુલ ઓગણીસો સડસઠ કેસ મુકાયા હતા જેમાંથી એકસો પાંત્રીસ કેસોનો સફળતાપૂર્વક નિકાલ કરાયો આ દરમિયાન કુલ રૂપિયા એક કરોડ સડસઠ લાખ ત્રેવીસ હજાર આઠસો તેતાળીસનું સેટલમેન્ટ થયું હતું આજ લોક અદાલતમાં प्री लिटिगेशन और पेंडिंग लिटिगेशन दोनों केसेस रखे थे प्री लिटिगेशन में 45 केसेस रखे थे उसमें से 17 केसेस कॉम्प्रोमाइज हुए हैं और उसमें 36 लाख ,00 के रिकवरी हो गई वो जो लिटिगेशन में केसेस थे वो पूरे बैंक के केसेस थे और अपने कोर्ट में जो पेंडिंग केसेस है वन के एन एक्ट के तो उसमें अपन डेढ़ केसेस रखे थे उसमें से थर्टी कॉम्प्रोमाइज़ हो गया और उसमें एक लाख ,00 एक वन शेयर वन करोड़ थर्टी एट लाख रुपीस का कॉम्प्रोमाइज़ अमाउंट हो गया है सिविल में पंद्रह केसेस कॉम्प्रोमाइज़ हो गए हैं वो तो पंद्रह में जो केसेस थे जो केसेस ऐसे हैं कुछ उसमें दस दस पंद्रह पंद्रह साल केसेस पेंडिंग थे वो दो हज़ार ग्यारह के, के केसेस और बारह तेरह ये तीनों साल के केसेस पार्टी को बुला के उसको अंडरस्टैंडिंग दे के ख़त्म कर दिए और वो उनका जो पंद्रह साल से झगड़ा चल रहा था वो झगड़ा ये लोक न्यायालय में ख़त्म हो, हो गया और दूसरे क्रिमिनल केसेस थे उसी में से एटीन अठारह केसेस कॉम्प्रोमाइज़ हो गया पार्टी के बिटवीन सेटलमेंट हो गए और दूसरे अपनी जो रेगुलर केसेस पेंडिंग थे अपने मोटर एक्सीडेंट क्लेम थे उसमें से दो केसेस सेटल हो गए और उसमें से नियर अबाउट सिक्स लैख अमाउंट वो इंश्योरेंस कंपनी या पार्टी ने डिसबर्स कर दिया पार्टी को और वो पार्टी शटल होकर अभी उनका कॉम्प्रोमाइज़ होकर चले गए अब ये नेशनल लोक अदालत में अब जितना भी अपन हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करने का ट्राई करते हैं आज के लोक अदालत में जो पूरा ट्रांजैक्शन हुआ है वो कम से कम और दो अढ़ाई करोड़ का कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है तो राशि उसके कॉम्प्रोमाइज़ की अमाउंट की तो इसी तरह से वो जो नेशनल लोक अदालत है मेरी ख्याल से हमने जितना भी उसका एडवर्टाइजमेंट किया था जितना भी लोगों को भेजा था समझ वो सब आके मैक्सिमम लोगों ने आके अपना कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया म्यूनसिपाल्टी के जो केसेस रेंट के केसेस रहते हैं उनका जो पब्लिक वो अपना प्रॉपर्टी रेंट नहीं भरते तो उसी में भी रेंट के केसेस रखे थे उसका भी कॉम्प्रोमाइज़ हो गया और बैंक के लोन अकाउंट सेटलमेंट के, के केसेस थे जो आप अभी मोबाइल पर लोन लेते हो और कोई अपना बैंक के प्रॉपर्टी पे लोन लेता है तो वो सब जितने भी आपने જોઈ રહ્યા છો તો લાઇક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરોટ કોમ આઝાદી